Good evening. It's my pleasure to be here on behalf of Guinness World Records. ये आए हैं गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड से. Also, absolutely delighted to be invited by Prem Rawat to adjudicate the record for the largest audience at a book reading for a single author. बात तो आपको समझ में आई. प्रेम रावत जी के बुक रीडिंग यानी किताब के बारे में बात करने के लिए एक सिंगल ऑडियंस मतलब आप सब लोग इतने बड़े तादाद में यहाँ पर आए हैं. The current record is 6,786 people achieved in Maharashtra in India on the 3rd of March 2018. डेट भी आपको समझ में आई, नंबर्स भी समझ में आए. 6,000 से ज्यादा तो संख्या यहाँ पर दिखाई दे रही है हमें. I understand a little bit of Hindi. So it's over 6,000, but we have to be precise. बिल्कुल. तो आज संख्या क्या होने जा रही है बताइए. Okay. So please remember, the current record stands at 6,786. 6,786 करंट रिकॉर्ड वहां तक ही था. Okay. But it's not just about the numbers. It's also about the very strict guidelines that you have to follow and somebody has to ensure that you follow. गिनीज वर्ल्ड बुक ऑफ रिकॉर्ड्स बहुत सारे गाइडलाइंस होते हैं जो उन्हें पार करनी पड़ती है. जैसे स्कूल में हम लोग परीक्षा देने जाते हैं तो कुछ चीज़ें बोलते हैं करनी चाहिए, कुछ नहीं करनी चाहिए. तो उनकी पूरी एक लिस्ट है जो ये हमें सुनाएंगे. So some of the key points are: all audience members must be able to hear and see the reading. सारे ऑडियंस को सुनाई देना चाहिए कि प्रेम जी क्या बात कर रहे हैं, कैसे बात कर रहे हैं, और उन्हें प्रेम रावत जी दिखाई देने चाहिए. The reading must be given in front of a paying audience. ये किताब उन लोगों तक पहुंचनी चाहिए जो आज यहाँ पर है, जो बकायदा टिकट खरीद के यहाँ पर आए हैं. The venue should be registered for staging events. इस वेन्यू पे बहुत सारे इवेंट्स पहले भी हो चुके हैं. तो ये ऐसा वेन्यू होना चाहिए, ऐसी जगह होनी चाहिए जहां पर इवेंट होते हैं. The author must read a section of a published book for at least 15 minutes, and I can say he talked for 24 minutes and 25 seconds. सिर्फ 15 मिनट प्रेम रावत जी को अपनी किताब से आपको कुछ सुनाना था, लेकिन आज उन्होंने 24 मिनट के ऊपर आपका ध्यान हटने भी नहीं दिया. Attendees must stay in the audience for 15 minutes. वो तो कुछ कहने की बात ही नहीं, कोई यहाँ से हिला ही नहीं है. Excellent. So every audience member is counted. Anyone who left within the 15 minutes were discounted. जो 15 मिनट के अंदर अंदर अगर वो प्रेम रावत जी को बिना सुने यहाँ से निकल गए तो उनका काउंटिंग में हिस्सेदार नहीं है. वो काउंटिंग में बिल्कुल हिस्सेदार नहीं है. जो रह चुके हैं, जो अभी तक है, उन्हीं को गिना जाएगा. So here's the question. याद है वो रिकॉर्ड किस what is the current record? रिकॉर्ड कितने का था याद है? 6,786. 86. Brilliant. Thank you. And so
with a total of 114,704. Prem Rawat, you are the Guinness World Records title holder for the largest audience at a book reading for a single author. Congratulations. बहुत बहुत बधाई हो आपको। और वो रिकॉर्ड अभी प्रेम रावत जी को ये रिकॉर्ड मिला है गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स। तो आपसे रिक्वेस्ट है, आप सभी से एक ग्रुप पिक्चर तो बनती है, यस? वी रिक्वेस्ट टू गैदर फॉर अ ग्रुप पिक्चर प्लीज। प्रेम रावत जी, huge congratulations. So, to Guinness World Records, HarperCollins India, auditors, Last Mile, Red FM and all the media, event staff and volunteers, and to all of you, the audience, I would like to give you my heartfelt thanks. This isn't only about a record, it's about people who are for peace coming together to let the world know that having peace on this earth is very important to all of us. Peace will be the greatest achievement of mankind. मैं धन्यवाद देना चाहता हूं गिनेस वर्ल्ड रिकॉर्ड, हार्पर कॉलिन्स इंडिया, ऑडिटर्स, लास्ट माइल, रेड एफएम और सभी मीडिया के लोगों का, सभी वॉलंटियर्स का जिन्होंने इस इवेंट को सफल बनाने में सहयोग किया है। आप सभी का आज यहाँ आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ये बात सिर्फ रिकॉर्ड की ही नहीं है, ये बात है उन लोगों की जो शांति के लिए प्रयास कर रहे हैं, क्योंकि शांति इस पृथ्वी पर हम सबके लिए बहुत जरूरी है। क्योंकि शांति मानवता का एक सबसे बड़ी उपलब्धि है, अचीवमेंट है और जरूरी है। सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।